तो आज अपने पास खड़ी है तीन सुपर बाइक है, जिसके अंदर तीनों के अंदर अलग एग्जॉस्ट लग रखे हैं, अलग अलग फुल सिस्टम। तो चलो सबसे पहली वाली बाइक का साउंड सुनाते हैं आपको, आ जाओ। इसमें लगा हुआ है एरो फुल सिस्टम विद टाइटेनियम हेडर्स। तो इसका साउंड सुनते हैं पहले। और इसमें लग रखा है अपने SC फुल सिस्टम प्रोजेक्ट। तो इसकी साउंड सुनते हैं। यार इसमें लग रखा है अपना एक्सिल का फुल सिस्टम। तो इसका साउंड सुनता है। तो कमेंट करके बताना कि सबसे ज्यादा लाउड आपको किसका साउंड लगा।